क्या आप जानते हो कि ये फैक्ट सुन के आपका दिमाग हिलने वाला है। बटरफ्लाइज अपना खाना खाते हैं और टेस्ट भी करते हैं, लेकिन क्या आप जानते हो वो जुबान से नहीं टेस्ट करते बल्कि अपने पाँव के मदद से टेस्ट करते हैं। ये सेंसर से डिटेक्ट करते हैं कि ये फ्लावर या लीव्स खाने लायक है या नहीं। मतलब सोचो, हमारा जैसे टंग नहीं होता पर उनका फीट ही उनके जिंदगी के लिए टेस्ट बड्स जैसा है। नेचर के ये सीक्रेट सच में अमेजिंग है ना। आपको ये फैक्ट सुन के कैसा लगा आप जरूर कमेंट करना और ऐसे ही नेचर के सीक्रेट्स के लिए इकोटेक फैक्ट को सब्सक्राइब कर देना।